अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मेरे चैनल पर खुशामदीद। आज मैं आपको ये भी बताती चलूँ कि मैंने अपने चैनल का नाम बातें यहाँ वहाँ की चेंज करके आयशाज़ किचन रखा है। जिसने मुझे सब्सक्राइब किया हुआ है वो इसी पर टिके रहें, और जिन्होंने मुझे अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट है कि वो प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियोज़ को लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। आज मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी लेकर आई हूँ जो बहुत इजी है, जो बहुत टेस्टी है और रमज़ान के लिए भी बहुत अच्छी है, और स्कूल बॉक्सेस के लिए जिसमें बच्चों को आप लंच देते हैं उसके लिए भी ये बहुत ज़्यादा मुफीद है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ क्रिस्पी चिकन नगेट्स। जो ये रेसिपी बहुत ज़्यादा इजी है और ये बच्चों के लंच बॉक्सेस में चाय टाइम दोनों के लिए परफेक्ट है। मैं आपको ये भी बताऊँगी कि नगेट्स बाहर से क्रिस्पी और अंदर से जूसी कैसे रहते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। मैं आपको सबसे पहले इंग्रेडिएंट्स बताऊंगी, और जिसमें मैंने सबसे पहले चिकन लिया है। चिकन को मैंने अच्छे से वॉश करके उसको कट कर लिया, और यहाँ पे मेरे पास चिकन जो है वो बोनलेस है, ठीक है। और इसको मैंने अच्छे से ड्राई कर लिया ताकि इसमें पानी बिल्कुल भी ना रहे, और अगर इसमें ज़रा सा भी पानी होगा तो नगेट्स अंदर से सॉगी हो जाएंगे, तो जो कि हमें ऐसा बिल्कुल भी नहीं चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पर हम स्टार्ट करेंगे। चिकन को कट करने के बाद जो मेरे पास सबसे पहले जो मैंने चीज़ यूज़ करनी है चिकन के लिए, चिकन नगेट्स बनाने के लिए, वो है यहाँ पर है मेरे पास लहसुन, जिसको मैंने 1 चम्मच जो है वो अच्छे से पीस ली है। उसके बाद है मेरे पास यहाँ पर नमक, यहाँ पर है मेरे पास काली मिर्ची यानी ब्लैक पेपर, सोया सॉस, चिली सॉस एंड विनीगर, ठीक है। इसके अलावा मेरे पास यहाँ पे है ग्रीन अनियन। अनियन में मैंने जस्ट ग्रीन जो साइड है वो यूज़ की है। अनियन मैंने इसमें बिल्कुल भी नहीं डाला, ये आप देख रहे होंगे। इसमें अनियन कहीं पर भी नहीं है। यहाँ पर है मेरे पास मैक्रोनी। इन दोनों का काम कब और कहाँ पे यूज़ करना है ये मैं आपको ज़रूर बताऊँगी। कोटिंग के लिए मेरे पास यहाँ पर ब्रेड क्रम्स, 2 एग्स, चीज़ एंड 1 कनोर क्यूब। सो लेट्स स्टार्ट कि सबसे पहले हमने कहाँ से शुरू करना है। यहाँ पे मैंने लिया 1 टेबलस्पून ऑयल, और जो मैंने गार्लिक पेस्ट बनाया हुआ था वो मैंने इसमें ऐड कर दिया, और इसको अच्छी तरह से हम हल्का सा लाइट सा ब्राउन करके पका लेंगे। इसके साथ मैं यहाँ पर ऐड करने लगी हूँ चिकन को ऐड करते हुए मैं अच्छी तरह से भूनूंगी गार्लिक में। जब तक ये अच्छी तरह पकेगा तब तक मैं आपको एक बात और बताती चलूँ कि जो चिकन नगेट्स हैं ये बहुत ज़्यादा इजी रेसिपी है, और इसको आप रमज़ान में, जैसे रमज़ान आ रहा है तो आप लोग इसको सेव भी कर सकते हैं, इसको बना के फ्रीज़ कर सकते हैं, और ये इजीली है कि कुक भी हो जाएगा। बस नगेट्स ऐसे होते हैं कि जिनको आप फ्रीज़ करते हैं और वो जब उसको फ्राई करने लगते हैं तो वो बिखर जाते हैं। ऐसा नहीं है, ये वाले नगेट्स बिल्कुल भी नहीं बिखरेंगे। आई होप जब आप इसको ट्राई करेंगे तो आपको ज़रूर मज़ा भी आएगा इसको खाने में, और पता भी चलेगा। ये टेस्ट जो है वो आपको अपने हाथ में होना चाहिए। बहुत सारे लोग मुझे कमेंट्स करके ये भी कहते हैं कि आपने जो भी रेसिपी बताई है वो हमारे से ऐसे ख़राब हो गई है या बिखर जाती है, या प्लीज़ हमसे ऐसे हर रेसिपी को फॉलो किया करें ताकि आपको पता चले कि चीज़ बेसिक कैसे बनानी है, किस तरह से इसको कैरी करना है। यहाँ पे देखिए हमारा चिकन बिल्कुल कुक हो गया। बिल्कुल कुक से मुराद ये कि इसने अपना कलर चेंज कर लिया। अब इसमें स्पाइसेस ऐड करूँगी। स्पाइसेस में है मेरे पास नमक। इसमें नमक एक ही दफ़ा डालना है, आपने बार बार नहीं ऐड करना, ठीक है। जब ये कुक हो रहा हो आप बेशक ज़्यादा ऐड कर लें या बेशक कम ऐड कर लें, वो आप पे है। यहाँ पे आ गई है हमारी ब्लैक पेपर। ब्लैक पेपर मैंने ज़्यादा रखी हैं क्योंकि इसमें ना कोई ग्रीन चिलीज़ हैं, ना कोई रेड चिलीज़ हैं, ना ही कोई चिली फ्लेक्स है। यहाँ पे आ गया हमारा सिरका। यहाँ पे आ गई हमारी चिली सॉस। मुझे चिली सॉस बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर आप कम खाते हो तो आप इसे कम ऐड कर लीजिएगा, और चिली सॉस से ये होगा कि आपके स्पाइसेस बिल्कुल इक्वल हो जाएंगे। आपको रेड स्पाइस में भी फील नहीं होगा, ब्लैक में भी फील नहीं होगा, ये बिल्कुल बैलेंस हो जाएगा। यहाँ पे आ जाएगा हमारा सोया सॉस, यहाँ पे आ जाएगा हमारा कनोर क्यूब। इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इसको हम कुक करेंगे मैक्सिमम 30 to 40 मिनट्स। जैसे ही कुक हो जाएगा उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट प्रोसेस बताऊंगी कि हमने क्या करना है। मैं आपको बताती चलूँ कि मैंने इसमें यहाँ पर ना कोई पानी ऐड किया है, और ऑयल भी मेरे पास बिल्कुल 1 टेबलस्पून था, ठीक है। हमने इसमें पानी भी ऐड नहीं करना, हमने इसमें मज़ीद ऑयल भी ऐड नहीं करना। अगर हम ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे तो वो बहुत ज़्यादा नरम हो जाएंगे और वो फ्रीज़ होने के भी काबिल नहीं रहेंगे।
यहाँ पे मेरे पास मैक्रोनीज़ हैं बॉइल्ड हुए हुए। इनको मैंने ना ज़्यादा बॉइल्ड किया है ना ही ज़्यादा कच्चा छोड़ा है, ठीक है। इसको मैंने इस तरह का बॉईल किया है कि ये आपके सामने है, ये टूट भी नहीं रहा। ये हमने चॉप करना है अच्छे से। जब ये चॉप हो जाएगा फिर मैं आपको बताऊंगी कि इसका नेक्स्ट प्रोसेस क्या है। हमारा चिकन यहाँ पर बिल्कुल रेडी हो गया है। मैंने इसकी थोड़ी सी सॉस भी निकाल ली है, ठीक है, ताकि ये जूसी रहे। और यहाँ पर मैंने मैक्रोनीज़ को क्रश कर लिया था। अब हम चिकन को और मैक्रोनीज़ को एक साथ हम लोग इसको चॉप करेंगे। यहाँ पर चिकन मेरा पक के बिल्कुल तैयार है। मैंने यहाँ पर इसकी थोड़ी सी सॉस ली है ताकि हमारे नगेट्स जो हैं वो जूसी रहे। मैक्रोनीज़ को मैंने यहाँ पर चॉप कर लिया था। चॉप करने के बाद अब मैं यहाँ पर चिकन को भी चॉप करूँगी अच्छे से और फिर उसमें मैं ये मैक्रोनी ऐड कर लूँगी। चिकन मैंने बिल्कुल चॉप कर लिया। चॉप करने के बाद ये आप देख लें कि ये कैसे रेशेदार बन गया, ठीक है। यहाँ पर अब मैं मैक्रोनीज़ जो मैंने चॉप किए थे वो मैं ऐड करूँगी। उसके बाद यहाँ पे जो ग्रीन अनियंस है मेरे पास उसको मैं ऐड करूँगी और इन सब को मैं अच्छी तरह मिक्स करके शेप दूँगी। यहाँ पर मैं हाथ की मदद से इसको अच्छे से मिक्स कर रही हूँ। और ये बिल्कुल सॉफ्ट और जूसी हो गया। ये आपको खुद ही फील होगा जब आप इसको बनाएंगे। अब हम इसको शेप दे लेंगे। आप जैसी शेप देना चाहें आप वैसी शेप दे सकते हैं। यहाँ पे मैं कुछ सिंपल बनाऊंगी और कुछ मैं एक स्लाइस चीज़ के साथ बनाऊंगी फिलिंग करके। यहाँ पे मैंने नगेट्स को बिल्कुल शेप दे दी है। जैसी शेप आप चाहें आप वैसे दे सकते हैं। यहाँ पे मैंने नॉर्मल नगेट स्टाइल में शेप दी है। ये मेरे नॉर्मल है, ये विद चीज़ हैं। और ये मेरे पास यहाँ पर सांचा था जिससे मैंने नगेट्स को शेप दी है। कोटिंग के लिए मेरे पास यहाँ पे ब्रेड क्रम्स और 2 एग्स जो मैंने आपको पहले भी बताए थे। अब मैं सबसे पहले इसको एग में डिप करूँगी। और फिर मैं इसको ब्रेड में कोट कर दूँगी। ऑयल हमारा यहाँ पर रेडी है फ्राई होने के लिए। इसको अब हम फ्राई कर लेंगे। ये हमारा फाइनल लुक। ये मेरे चीज़ी नगेट्स एंड प्लेन नगेट्स बोथ यहाँ पर रेडी है। आई होप आपको आज का मेरा ब्लॉग बहुत पसंद आया होगा और मेरी रेसिपी भी आपको बहुत पसंद आई होगी। ये मस्ट ट्राई कीजिएगा और मुझे लाजमी कमेंट्स में बताइएगा। फीडबैक मस्त दीजिएगा ताकि मैं आपके साथ आने वाली मज़ीद रेसिपी को इसी तरह ईजी शेयर करती रहूँ। और मुझे ज़रूर सब्सक्राइब करें। जहाँ तक मेरी ये वीडियो जा रही है मेरी उनसे रिक्वेस्ट है मुझे सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें और ये चीज़ें बनाएं और बना के इनको आप सेव करें ताकि आपका रमज़ान और भी सुकून से गुजरे। थैंक यू सो मच। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। हाफिज़।